अल्लाह की बनाई ये मखलूकात जब अपना मुंह खोलती है तो इंसान दंग रह जाता है। नंबर 3, हमस्टर। ये छोटा और मासूम दिखने वाला जानवर असल में चूहा नहीं है, लेकिन जब ये मुंह खोलता है तो इसके छोटे छोटे नुकीले दांत ऐसे लगते हैं जैसे किसी शिकार करने वाले जानवर के हों। नंबर 2, हेजहॉग। ये कांटेदार और प्यारा जीव दिखने में जितना क्यूट लगता है, इसके कांटे उतने ही खतरनाक होते हैं और जब ये मुंह खोलता है तो इसकी शक्ल देखकर कोई भी चौंक सकता है। नंबर 1, मेंढक। ये मोटे और मासूम से नजर आते हैं, लेकिन जब मुंह खोलते हैं तो उनका पूरा हुलिया बदल जाता है, एकदम प्यारा और क्यूट सा चेहरा। बेशक अल्लाह बेहतरीन बनाने वाला है। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करके जाएं।